कागजों पर लिखकर जाया कर दूं, मैं वो शख्स नहीं, मैं तो वो शायर हूं जिसे दिलों पर राज करने का हुनर आता है। मेरा बर्थ लुधियाना दे विच ही होया है और मैं बड़ा मान महसूस करती हाँ कि इस पंज दरियावां दी धरती उत्ते मैं जन्म लिता वै। कॉलेज दे विच भी काफ़ी कुछ अच्छी तरह मैनू जो शौक सी मेरे मिस लुधियाना बनना, इदां करना, डांस, गिद्दा, भगड़ा, सिंगिंग सारे मेरे शौक से, और मैं अपने कॉलेज भी बहुत ही अच्छी इन्होंने चीज़ों के एज ए आर्टिस्ट भी आई, सिंगर भी आई, डांसर भी आई। NGO शुरू किया जिन्हें नाम रखिया मिशन समाई, जो कि असी खुशियां वंडन का असी एक कहते ना बीड़ा चक लिया। 17 साल बाद जो बच्चे थोड़े जे वड्डे होए तो अपने आप में कुछ पेंटिंग्स शुरू कर रही थी जो मेरे शौक से, पेंटिंग्स दी क्लासेस लगाइयां, डांसिंग दियां, एक्टिंग, सराबा लेडीज़ क्लब भी ज्वाइन किया क्योंकि हुण बच्चे थोड़े बड़े हो गए सी, क्योंकि साडी फैमिली आई बिलोंग टू अ वेरी गुरसिख फैमिली और उस फैमिली सानू ए लॉ नहीं सी, मैं भी खुद अमृतधारी हाँ। कागजों पर लिखकर जाया कर दूं, मैं वो शख्स नहीं, मैं तो वो शायर हूं जिसे दिलों पर राज करने का हुनर आता है। सत श्री अकाल जी, मैं सोनिया छाबड़ा, प्रेसिडेंट ऑफ मिशन स्माइल NGO। आज मैं आप जी दे नाल जिंदगी का सफर, जर्नी ऑफ माई लाइफ, प्रेजेंट बाय जॉय कोची एक्सप्रेस गुरुदेव नगर दे विच आप जी दे नाल कुछ गल्लां अपनी जिंदगी दियां जरूर सांझियां करना चाहूंगी। मेरा बर्थ लुधियाना दे विच ही होया है और मैं बड़ा मान महसूस करती हाँ कि इस पंज दरियावां दी धरती उत्ते मैं जन्म लिता वै, और मैनू ब्लैसड हाँ कि मेरे पेरेंट्स इन्ने अच्छे हैं कि जिंदगी दे हर मुकाम ते उन्होंने मैनू साथ दिता वै। भावें मैं बचपन तो लैके हुण तक भी मैं गल करां तो उन्होंने हर चीज़ दे विच मेरे नाल खड़े होके मेरा साथ दिता वै। थैंक यू मोम डैड, थैंक यू बाबा जी जिन्होंने हर मेरी जिंदगी सुखाली बनाई। और कहिंदे आ ना कि आपां जिंदगी दे विच जदों अगे वधदे हाँ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਲੈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹੀ ਕੰਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਹੌਲੀ ਬਚਪਨ ਕਦੋਂ ਬੀਤ ਗਿਆ, ਵੱਡੇ ਹੋ ਗਏ, ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀ ਮੇਰੇ ਮਿਸ ਲੁਧਿਆਣਾ ਬਣਨਾ, ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ, ਡਾਂਸ, ਗਿੱਧਾ, ਭੰਗੜਾ, ਸਿੰਗਿੰਗ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀ, ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਾਲਜ 'ਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਅ ਆਰਟਿਸਟ ਵੀ ਆਈ, ਸਿੰਗਰ ਵੀ ਆਈ, ਡਾਂਸਰ ਵੀ ਆਈ। ਔਰ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਂਕ ਪੂਰੇ ਵੀ ਕੀਤੇ ਔਰ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਆਪਣਾ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਰਿਜ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਆਮ ਲੜਕੀ ਦੀ ਮੈਰਿਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਵੇਂ ਮੇਰੀ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਬਟ ਮੇਰੇ ਉਹ ਸ਼ੌਂਕ ਉੱਥੇ ਦੇ ਉੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਮਿਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੌਂਕ ਰਹਿ ਗਏ। ਪਿਆਰੇ ਪਿਆਰੇ ਮੇਰੇ ਦੋ ਬੱਚੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਜਰਨੀ ਇੱਕ ਐਜ਼ ਅ ਹਾਊਸ ਵਾਈਫ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਲਦਿਆਂ ਪੋਸਦਿਆਂ ਕਿੱਦਾਂ 17 ਸਾਲ ਬੀਤ ਗਏ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ। ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹਾਊਸ ਵਾਈਫ ਦੀ ਜਰਨੀ 'ਚ ਰਹੀ ਮੈਂ। 17 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਵੱਡੇ ਹੋਏ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੁਛ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਜੋ ਮੇਰੇ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀ, ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਦੀ ਕਲਾਸਿਸ ਲਗਾਈਆਂ, ਡਾਂਸਿੰਗ ਦੀਆਂ, ਐਕਟਿੰਗ, ਸਰਾਬਾ ਲੇਡੀਜ਼ ਕਲੱਬ ਵੀ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵੱਡੇ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਔਰ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਔਖਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੰਮਾ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਂਕ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਪੂਰੇ ਕਰੋ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਸ਼ੌਂਕ ਕੀ ਸੀ? ਪਾਰਟਿਸਪੇਟ ਕਰਨਾ ਮਿਸਿਸ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿੱਚ, ਮਿਸਿਸ ਇੰਡੀਆ ਤੱਕ ਜਾਣਾ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਰਹਿ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ ਜੋ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ, ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਆਈ ਬਿਲੋਂਗ ਟੂ ਅ ਵੈਰੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਫੈਮਿਲੀ ਔਰ ਉਸ ਫੈਮਿਲੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੋ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਖੁਦ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਹਾਂ। ਔਰ ਬਟ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਇਨ ਲੋ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੇਟਾ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੀ ਇੱਛਾਵਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰੋ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਹੇ 'ਤੇ ਰੁਕੋ ਨਾ। ਅਤੇ ਦੈਟ ਵਾਜ ਮਾਈ ਬਿਗ ਸਪੋਰਟ ਜਦ ਮੈਂ 17 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੀ ਉਸ ਲਾਈਫ ਜਰਨੀ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਮਨਾ ਕੇ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਮਿਸਿਸ ਨੌਰਥ ਇੰਡੀਆ ਲਈ ਮੈਂ ਪਟਿਆਲਾ ਲਈ ਗਈ। ਦੋ ਦਿਨ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ, ਇਟ ਵਾਜ ਨੋਟ ਇਨ ਈਜ਼ੀ ਜੋਬ, ਦੋ ਦਿਨ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਘਰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਕੇ ਗਈ ਔਰ ਸਭ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਦਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਚੈਪਟਰ ਸੀ। ਆਈ ਸਪੈਂਡ 2 ਡੇਜ਼ ਦੇਅਰ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮਿਸਿਸ ਨੌਰਥ ਇੰਡੀਆ ਟੈਲੈਂਟਡ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ, ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਮਿਲਿਆ। ਵਿਨਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕੀ ਬਟ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਮਿਸਟੇਕਨ,
मैनू होर मेहनत करनी चाहिए है। सो यही चीज़ा की मेहनत करते करते मतलब कह दो कि बहुत सारे टाइटल विन किए एंड उन्हां टाइटल्स नूं विन करते करते काफ़ी कुछ अवार्ड्स विन किए, टी वी शोज़ के विच भी आई, अपना सिंगिंग का सोंग भी, अपना जो भी प्रोसैस भी पूरा कर पाई अपना सिर्फ बच्चों के सपोर्ट और हसबेंड के सपोर्ट न। बट मैं किधर ना किधरे ये जरूर लग्या कई बार बहुत कुछ सुनना भी पैंदा सीगा, जरूरी नहीं कि अगर हसबेंड ने सपोर्ट किया, कई होर तुहाडे रिश्तेदार भी ने जो सपोर्ट नहीं करते, दे नैवर लाइक्स कि तुसी केड़ी जगह पर जा रहे हो। बट मैं उन्हां चीज़ों की परवाह करते हुए इस चीज़ अगे वधेगी, मैनू नहीं लग्या कि यह फैशन फील किधरे गलत है। अगर असी अपनी मर्यादा च रह के हर चीज़ पूरी कर सकते हैं तो यह फैशन फील्ड भी गलत नहीं है। सो आई कॉन्टीन्यूड माई लाइफ जर्नी, टी वी शोज के भी आई, बहुत अच्छा लग्या। बट इन्ह सारे चीज़ों के किधरे ना किधरे कुछ ना कुछ शायद कमी रह जाती सी, जिहड़ी मतलब मेरे हसबेंड ने थोड़ा बहुत जिवें मैनू इन्ह चीज़ों में सपोर्ट किया कि सानू किसी की हैल्प भी करनी चाहिए है। सो असी उस चीज़ नू अपने जो मेरी जिंदगी का एक हिस्सा सी, मेरी फ्रेंड मेरी मंजू सेठी जी जो मेरी लाइफ में आए जो मैं सराबा लेडीज़ क्लब ज्वाइन किया एंड आई वॉज ब्लैसड कि उन्होंने मेरी हर जगह पर मेरा साथ दिता, मेरे मॉम डैड ने, मेरे बच्चों ने और मंजू दीदी ने जो हमेशा मेरी हर एक जर्नी के विच नाल खड़े हुए, जे मैं हसी तो हसे, जे मैं रोई तो रोई, बट शी ऑलवेज कीप ऑन मोटिवेटिंग मी। सो यही चीज़ों नूं लैके असीं दोनों ने एक NGO शुरू किया जिन्हें नाम रखिया मिशन समाइल, जो कि असी खुशियां वंडन दा सी, एक कहिंदे ना बीड़ा चक लिया। सो असी वो खुशियां वंडदे हाँ अलग अलग जगह पर जाके, बच्चों के स्कूलों जाने, बजुर्गों को जाने, आश्रम में जाने, जिथे कितने शायद वो खुशियां तो वांझे रह जाते हैं। कई बार उन्होंने घर के बच्चे उन्होंने बाहर कर देंगे बजुर्गों, बट वो असी छोटिया छोटिया खुशियां असी उन्होंने जाके छेड़ते नहीं, उन्होंने दुखों असी तो उन्होंने एक ईवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं, असी उन्होंने फैशन शोज करवाए, असी उन्होंने हसाण की कोशिश की, जादू के शो दिखाए, ताकि किधरे ना किधरे छोटिया छोटिया चीज़ा जो अमीर के बच्चे इंजॉय करते हैं तो वह गरीबों के बच्चे क्यों ना करन। सो असी यही चीज़ सोच करके असी एक ईवेंट बेस्ड साडा NGO है, असी ईवेंट्स ऑर्गेनाइज करते हाँ उन्हें गरीबों लिए, उन्हें लोड़वंदा लिए, जिथे भी सानू लगता है कि असी लोड़वंद ने, बेशक वह सब्जी वाले क्यों ना हो, सब्जी वालिया के ठेले वाले भी असी उन्हें खुशियां को देने की कोशिश की। सो असी छोटिया छोटिया खुशियां बंटते रहे तो मैं लगता जिंदगी की जी सू असली साड़ी कमाई है ना, सानू यह खुशियां वंड के ही मिल रही है और इन्ना अच्छा परिवार सानू मिल गया जिंदे च असी खुशियां वंडदे हाँ, तो एक दूजे के दुख दर्द तो मैं क्या हर जिंदगी दे हर किसी बंदे दी लाइफ विच हुंदे ही ने, तो क्यों ना अपा छोटे छोटे खुशियां वंड के उन्हां गमां नू दूर कर दिए, शायद जिथे वो लोड़वंद है जिन्होंने खुशियां की जरूरत है। और मैं ये भी कहूँगी कि किसी भी लेडी ने अपनी जिंदगी विच यह नहीं सोचना चाहिए कि मैं कुछ पूरा नहीं कर सकती, लेडी होवे, कोई बच्चा होवे, कोई लड़की होए, कोई लड़का होए, कभी भी यह ना सोचो कि असं कुछ कर नहीं सकते। यू कैन अचीव योर ड्रीम्स, अगर तुसी वो कहते ना दुनिया की सारी कायनात उस चीज़ में मिलाने में आपकी पूरी मदद करती है जब आप एक चीज़ सोच लेते हो, तब मैं भी वही चीज़ सोची, मैं अपनी ड्रीम्स में पूरा किया, तुसी भी वो ड्रीम्स में पूरा कर सकते हो, बस पूरी लगन होनी चाहिए है तुहाडे दे विच और उन चीज़ों को पूरिया करके तुसी किसे दे लई उदाहरण तुसी दे सकते हो, तुसी मोटिवेट कर सकते हो कि तुसी कुछ किसे दे कमी नहीं है, तुसी हमेशा अगे बढ़ सकते हो। बट एक तुहाडे लई एक तुहाडे अंदर एक स्टैमिना एक वो तुहाडी होनी चाहिए विल पावर कि यस आई कैन अचीव, आई कैन विन एंड वन डे आई विल डू, और मैं वो सब किया तुसी भी कर सकते हो। कभी भी अपने आप नू किसे तो घट ना समझो, भावें बच्चे हैं, भावें बड़े हैं, भावें वो लेडीज़ ने, बट अपने आप नू किसे तो भी घट ना समझो, तो अगे वधन की कोशिश करो, तो अपने सपनों की उड़ान नू पूरी करो और उत्थे उचाइयां नू छूवो, आसमान छूवो, तो प्राउड करो कि हाँ मैं एक पूरी पंजाबन हाँ, मैं इंडियन हाँ, मैं एक बहुत अच्छा इंसान भी हाँ। सब तो पहले अपने अंदर इंसानियत का जज्बा रखो ताकि तुहाडे अंदर का इंसान किसी की मदद कर सके, किसी के चेहरे पर समाइल लैके आ सके। सो डू जॉइन मिशन समाइल, मिशन समाइल नू तुसी इंस्टा ते फेसबुक पर देख सकते हो, सानू आके जॉइन करो, छोटिया छोटिया खुशियां वंडो, पैसे नहीं चाहिए, थोड़ा थोड़ा टाइम चाहिए ताकि
उन्होंने असी खुशियां बन सकीए। कहते जिंदगी है दो पलों की, जिंदगी है दो पलों की, जियो तो फूलों की तरह और बिखरो तो खुशबू की तरह। मेरिया हॉबीज ने, मैं कुछ अपनी हॉबीज नाल भी आप सब जी नु जानू जरूर कराऊंगी। मैं आई लव टू सिंग, डांसिंग, इवन मैं कोविड दे विच लिखना भी शुरू किया और मेरिया पोइम्स भी हैं, मेरे दिल दियां गल्लां जो कि एक बुक भी मतलब मेरी रिलीज हुई है, पां कीती है। एंड मैनू लिखना बहुत अच्छा लगता है, कभी दिल करता है तो कुछ पोइम्स लिख लैनी हाँ, तो यह मेरिया पोइम्स लिखिया हुई ही मैं आप जी के सामने कुछ लफ्ज बोले हैं। मैनू अच्छा लगता है घूमना फिरना, मैं स्विट्जरलैंड भी जाके आई हाँ, दुबई भी जाके आई, एंड आई रियली लव कि मैं दोबारा भी स्विट्जरलैंड जावा क्योंकि इट्स रियली अ वंडरफुल प्लेस। कहते हैं ना कि आप स्वर्ग, स्वर्ग में आ गए तो स्वर्ग वही है, बाकी स्वर्ग नरक तो कुछ नहीं होता, होंगे बंदे के दिल के अंदर होंगे कि स्वर्ग नरक की है। अगर आप अच्छा कर रहे हाँ तो उही स्वर्ग है, किसी का बुरा किया, किसी का दिल दुखाया तो वह नरक है। बाकी रही गल घूमना फिरने की, बहुत शौकीन हाँ, आई लव टू वंडर, मैं वर्ल्ड टूर से जाना पसंद है। कॉफी पियो, टेस्टी टेस्टी यमी यमी कॉफी ऑफ जॉय एक्सप्रेस, जॉय कोची एक्सप्रेस गुरुदेव नगर, मेरी फेवरेट है कॉफी विद आइसक्रीम, एंड आई लव दिस एंड इट्स रियली वंडरफुल। जॉय कोची एक्सप्रेस, डोंट फॉरगेट टू विजिट हियर, सब कुछ है, नॉर्थ इंडियन साउथ इंडियन एवरीथिंग इज हियर, सो इंजॉय योर फूड एट जॉय कोची एक्सप्रेस। हुन अगर मैं गल करा कि अगर मैनू एक दिन का मुख्यमंत्री बनन का मैनू चांस मिले तो मैं की ड्यूटी निभा सकती हाँ, तो मैं ये जरूर चाहूंगी कि मैनू दिन दे स्टार्टिंग तो ही मेरा तो बहुत ज्यादा वाला काम शुरू होने वाला वै, क्योंकि मैनू एक दिन वास्ते ही बनाया जा रहा है मुख्यमंत्री, तो उन्हें एक कुछ रिस्पोंसिबिलिटीज ने, तो मैं चाहूंगी कुछ ना कुछ चेंजेस कर सकता, जिन्नी जल्दी जल्दी मैं चेंजेस कर सकते हाँ। पहले तो पहले मैं यही चाहूंगी कि जेडे अपने लुधियाने शहर दे विच किन्ना कुछ है चेंज करन, पहले मैं अपने लुधियाना शहर दे विच ओ चीज़ां नू, ओ सड़कां नू चेंज करना चाहूंगी। गरीब परिवार सड़कां ते धक्के खा रहे हैं, उन्हां वास्ते मैं कुछ घर अरेंज करना चाहूंगी, क्योंकि ये चीज़ां बहुत जरूरी ने। बैलून्स वाले देख लो, सड़कां ते घूम रहे हैं हर जगह ते, उन्हां दे अपने राज चल रहे हैं, क्यों प्रवासी सड़कां ते घूम रहे, उन्हां नू एक जगह ते क्यों नहीं शैडोज दिते जांदे हैं। तो मैं यह चीज़ों की कोशिश करांगी कि उन्होंने हेल्प आउट सके, उन्होंने किधरे परिवारों को शेड्स मिल सकन, डॉग शेड्स शेड्स अवेलेबल करवा सकीए, अपने लुधियाने का सुधार करा सकीए, अपने पंजाब का सुधार कर सकीए, नशियां नू दूर करिए, सब तो वड्डा स्टैप है नशियां नू दूर करिए। इस उत्ते स्टैप बहुत घट लिते जाते हैं, बट जिथे भी तुहानू लगे कि तुहाडे कॉलेजां दे विच जाके विजिट करके उन्होंने नशियां दे जिहड़े नशे वेचते हैं, पहले तो उन्होंने फड़ना चाहिए। और कुड़ियां दे उत्ते जिहड़े अजकल कहिंदे ना कि बलात्कार दे केसिस क्यों किते जांदे ने, उन्हां नू क्यों नहीं फड़िया जांदा, क्यों उन्हां नू सजा नहीं दित्ती जांदी, क्यों अद्धे घूमदे रहिंदे ने, क्यों? पर उन्दे ते स्टैप चकना चाहिए। हर एक लेडी अज दी डेट च घरों बाहर निकलन टाइम भी डरदी है, क्यों कुड़ी डर रही है, क्यों साढ़े अज के बच्चे बाहर प्रदेशों में जाके वस रहे हैं, उन्होंने स्टडी दे इत्थे उन्होंने ऑफर्स नहीं है, उन्होंने सेफ्टी नहीं है, गर्ल्स सेफ नहीं है, पेरेंट्स खुद बच्चों को बाहर भेज रहे हैं, क्यों भेज रहे हैं, क्योंकि उन्होंने इत्थे जॉब्स नहीं मिल रही, जॉब्स अरेंज करो, उन्होंने जॉब्स अरेंज करो, बच्चे बाहर जा नहीं ना, और सेफ्टी बच्चे कुड़ियां सेफ क्यों नहीं रह रही हैं, क्योंकि असं स्टैप्स ही नहीं चक रहे हैं। जदों कुछ भी गलत स्टैप हुंदा है, अगर अपना अगर आप कुड़ियां नूं सिखाने हैं कि बेटा ऐदां दे कपड़े नहीं पाने, आप मुंडियां नूं क्यों नहीं सिखाने हैं, मुंडियां नूं भी सिखाना चाहिए कि बेटा आ नहीं करना, हर एक कुड़ी की हर एक लेडी की रिस्पैक्ट करनी है, वह आप सिखाना भूल जाते हैं। तो कुड़ियां नूं भी चाहिए कि अपनी सेफ्टी लई अपने कोल बहुत कुछ मटीरियल नाल जरूर रखना चाहिए ताकि तुसी किसे तो डरो ना और अगे वधदे रहो। तो मैं यही मैसेज दूंगी कि अगर मैनू ए मुख्यमंत्री दी जॉब मिले एक दिन वास्ते मैं बन सकां, तो मैं आ चीज की काया पलट जरूर करना चाहूंगी। कुड़ियां दी सेफ्टी, नशियां नूं दूर करो, प्लस जेड़े गरीब बंदे ने उन्होंने शैडोज उन्होंने लिए घर अरेंज करो, इतों की एक दूजे की हैल्प आउट करके आप जिंदगी अगे वधीए। सो ऐसी मेरी लाइफ जर्नी जिंदे विच तुहानू बहुत कुछ मैं अपना अच्छा भी दस्या है, और जो कुछ भी मैनू लगता है कि मेरिया जो सोच विचार अपने आप जी दे अगे रखे ने, उम्मीद है आप जी नू पसंद आई होएगी। तो तुसी
प्लीज़ सानू मिशन स्माइल नू जरूर ज्वाइन करना, सानू इंस्टा ते फॉलो भी कर सकते हो, पर बेस्ट लुधियाना सिटी नू फॉलो करना ना भूलना, क्योंकि उत्थे तुहानू होर भी मोटिवेशनल इदां दीआं वीडियोज़ मिलनगीआं। सो कीप वॉचिंग बेस्ट लुधियाना सिटी प्लस सोनिया छाबड़ा ऑलसो। थैंक यू।